मेरे साथ यहाँ पर कमेंट्री बॉक्स में अहो भाग्य मेरा, मेरे साथ पद्मश्री अंजुम चोपड़ा बैठी है। शुक्रिया मंत्रा, बट आपसे जरूर से एक शिकायत है कि आप सुबह या दोपहर जब भी कहें आप गायब कहाँ थे? मैं हर तरफ रहता हूँ, मंत्र हर जगह मौजूद है। देखिए इस वक्त भावना को देख रहा है, भावना मुझे देख रही है एक्चुअली में, और भावना भी नाराज है कि आप तारीफ करने पहले नहीं आए उनकी। और आपके जब आप गैर मौजूद थे यहाँ पर, तब उस समय माय गॉड एक्सप्रेशंस ही देखने वाले थे। और अब श्रुति हसन आई है यहाँ पे। That's right, श्रुति हसन। होल सिटी लव्स अ मैच। आप पूछ रही थी अंजुम जी मैं कहाँ पर था? हेलो श्रुति। अब मैं कहा तो मैं हैदराबाद घूम रहा था, थोड़ा आसपास नजर मारने गया तो हर जगह श्रुति हसन के पोस्टर्स देखे मैंने। शी इज वेरी पॉपुलर गर्ल, not only here in Hyderabad but speaking of popularity, you can't beat this man, the legend Mohanlal. Yes, absolutely. It's an all-star attraction here, the CCL. That's all about cricket, entertainment and the all-star value. People from all over the world, all over the country coming down here and watching the game. He's down. Batsman down. Mohanlal sir not amused. Nand Kumar, the guy taking a quick single, but अचानक कैसा लग रहा है कि उनको एक क्रैम्प्स आया है और लेट गए हैं. Sure the physio will be there to attend to him as well. Manikuttan feeling the pain. जो केरला स्ट्राइकर्स के फैंस भी इस वक्त महसूस कर रहे होंगे. उनकी टीम फाइनल्स तक पहुंची है, बहुत ही लंबा सफर तय किया है और ये सफर बेहतरीन रहा, नॉट ओनली फॉर केरला स्ट्राइकर्स बट टू और ये देखिए केरला स्ट्राइकर्स को दर्द क्यों महसूस होना चाहिए, बिकॉज दिस इज व्हाट दे डिड व्हाइल दे वर फील्डिंग. यस, दैट वाज द फर्स्ट चांस ऑफ राजीव. विकेट कीपर बहुत जोर से दौड़ गए थे, लेकिन उसके बाद ये दूसरा मौका बाउंड्री पर जाने दिया गया. तीसरा मौका, जब किसी को कोई मौका, इतने सारे मौका दिए जाएं और आप ना लें तो उसके बाद तो पेनल्टी जरूर मिलती है. और 100 रनों की पेनल्टी राजीव ने दी केरला स्ट्राइकर्स को और फेसेस अपने आप बताते हुए एब्सोल्युटली चिंतित, हैरान, परेशान कि इतना एफर्ट किया, इतना दूर तक आए, बट फाइनल में बिल्कुल भी अच्छा नहीं खेले अभी तक. Such magic on screen. Well, of course, Kerala Strikers के बारे में बात कर रहे थे, but not only Kerala Strikers, each and every team in Celebrity Cricket League have had a great time. ऑडियंस को भी उतना ही मजा आया. इसे कहते हैं पैसा वसूल. आपका फेवरेट स्पोर्ट, आपकी फेवरेट पास टाइम, वॉचिंग मूवीज, इन दोनों का कॉम्बिनेशन. व्हाट मोर कैन यू आस्क? एब्सोल्युटली. और हर सीजन इम्प्रूव ही होता गया है. CCL चौथे सीजन के अंदर है और हर सीजन में एक से बेहतर एक प्रदर्शन बढ़ता गया है. ये है आज तक, अभी तक की बेस्ट इनिंग्स. राजीव का 100 किस तरीके से उन्होंने बनाया, इसको कहते हैं लबरेज इनिंग्स. बेहतरीन. लुक एट दोस शॉट्स एट विल. मैं इनफैक्ट नीचे मुंबई हीरोज के बाकी खिलाड़ियों के साथ यहाँ पर मौजूद था. उनकी अभी 9 बजे की फ्लाइट है. दे आर ऑल लीविंग, दे ऑल हैड कम डाउन एंड दे विटनेस्ड दिस इनिंग्स. और आफ्टर दे सॉ दिस मैन एंड हिज इनिंग्स, उनका एक ही कहना था, हम बच गए, हम बच गए. एब्सोल्युटली. और अगर आप मील देखें राजीव का, तो हर तरफ उन्होंने रन बनाए हैं. 12 चौके इस शानदार नॉक के अंदर और 7 छक्के. इन एनी केस अगर आप इसको टोटल करें तो एक लंबा टोटल बनता है. और अगर स्ट्राइक रेट 268, कमाल का दिन. अगर अभी तक की बात करें तो राजीव का ही दिन रहा है. इनफैक्ट बॉबी देओल वाज हर्ड सेइंग दैट यार वी बोल्ड बेटर. Yesterday we bowled better, we wouldn't have let him score, but yes, at the same time Varun Badola was there, Vatsal Seth was standing there, Sohail bhai थे. यही कह रहे थे कि this man is magical. अगर इसके साथ खेलने का मौका मिले तो. बिल्कुल सही बात, मैजिकल है. और बहुत खराब फील्डिंग, इतने कैचेस देखने के बाद उन्होंने, केरला ने अपनी
कॉज को बिल्कुल हेल्प नहीं किया। वापस मैदान में मैच शुरू होता हुआ, ऑल इंजरीज आर ओवर अटेंडेड टू एंड वापस ध्रुव गेंदबाजी करते हुए। So that's a very tensed Bhavna. And of course, we've experienced in this season how much Bhavna loves the game. That's Suman. And she really enjoys when Karnataka Bulldozers win, and I hope that हम उसे मुस्कुराते हुए देख सकते हैं। डाउन द लेग साइड, कोई मौका नहीं फील्डर के पास क्योंकि वो इनसाइड खड़े थे। ध्रुव हल्का सा डाउन द लेग गेंद डालते हुए एक और चौका। बहुत सारे इन चौकों की जरूरत, बट ये डेफिनेटली प्रेशर हटाता हुआ। देखिए वापस जस्ट ग्लांसिंग ऑफ हिज हिप्स वाज नंद कुमार, and Dhruv immediately apologizing to his captain that yes, I know I've bowled the wrong line, I will make amends. 39 for 2. आखिरी गेंद इस ओवर की, और हमारी खूबसूरत बबली और पिंकी, और ये जो आपको दिख रहा है अजीब सा गधा बीच में हवा में उड़ रहा है, ये यमराज का गधा है जो चीयर लीडर्स के सामने खड़े होके भांगड़ा कर रहे हैं। लेकिन आपको ये बता दें कि वो ये बोलने के लिए यहाँ पर मौजूद है कि गोवा निकोफिक्स खाइए ताकि आपकी तंबाकू का सेवन जो है वो छूट जाए, वरना ये आपको ले जाएंगे अपने साथ भांगड़ा करते करते। और इसी के साथ ओवर की समाप्ति एट द एंड ऑफ द 6th ओवर, 39 for 2। After 6 overs, Kerala strikers 39 for 2. 6 overs up. We're in the middle of an absolutely spicy game right here between the Bulldozers and the Kerala Strikers. With me on field, I have Priya Mani, the celebrated actress, and the general manager of Part2 Products, Mr. Praveen Kulkarni. Firstly, sir, you've been with us since the very first day of CCL. How has the association been with Celebrity Cricket League? Yeah, the association has been really very great. Actually, when CCL approached us 4 years back with this concept of Celebrity Cricket League, we thought that it has a great potential because it is combining the film and cricket, which are the two passions of the country. So we thought that it will definitely click, and that is why we thought of associating with this concept. And it really has clicked very well now. It has really reached a very great proportion in the last over 4 years. And the kind of crowd I see now, they are attending these matches, the kind of excitement which has been built up so over so many years is fantastic actually. So I'm sure you've seen the league grow season after season, season 1, 2, 3, 4. What do you think has changed? How do you think the league has improved, and where are we today? I think the quality of cricket has improved quite a lot. I think the players are getting better and better definitely, and the kind of communication among the teams is improving, and the kind of teamwork we see on field, and definitely the acceptance of the concept by the people, audiences also has improved quite a lot. Priya, how about you? You've also been with CCL like since the very first day. You've supported CCL right through in all the 4 seasons. How has your association been? Oh, my association has been lovely. I'm very happy that I was a part of CCL for the first 3 years as one of their brand ambassadors. This year, unfortunately, though I'm not a brand ambassador, but that couldn't stop me from coming in and supporting my friends from all the industries. So I just wanted to be a part of CCL because I miss it, and I'm happy that I'm here. And CCL has just grown leaps and bounds because it started off with 4 and then came in 6, and then now we're 8 teams in all. So it's just growing and growing and growing, and I just wish it keeps growing. That's fantastic. Thank you, Priya. Sir, how about you? If there was, what is the way forward for Parle? Do you think next season's going to get bigger? How do you think it's going to change? We are definitely expecting that the next season is going to be much bigger than this season, and I am definitely seeing that a lot of response which we are going to get for this, and definitely Parle will be participating again next year, hopefully.
and let's see how it goes. All right, lovely. Thank you, Mr. Kulkarni. Thank you so much for your association with Celebrity Cricket League. And Priya, you have no idea. Each and every person sitting in this stadium loves you, adores you, and it means a lot that you lend your hand out to this league. We look forward to having you on all the possible Celebrity Cricket League matches, and we wish you all the luck in going as far as you can. Thank you, Priya. Thank you so much for being with us. We're coming to you absolutely live from this beautiful stadium in Hyderabad. Let's have a look at the game. बहुत बहुत शुक्रिया भाभी जी, शादी का न्योता दे रही थी पूरा बकायदा कि चाचा को भी लेकर आना, चाची को भी लेकर आना। यहाँ देखिए, what madness! This is not the way you play in the finals. Absolutely, no clue here and अभी नए आए थे अंदर बल्लेबाजी करने के लिए और बिल्कुल नहीं सुनी। ये मैं समझ सकती हूँ कि आपने पार्टनर की कॉल नहीं सुनी, लेकिन you can't take your eyes off the ball at all. और एक और डिजास्टर केरला स्ट्राइकर्स के लिए। Very upsetting अरुण। और प्रदीप के हाथ से थ्रो आया है। प्रदीप can't do anything wrong in this season. क्या बेहतरीन थ्रो फेंका। और इस वक्त स्कोर 44 for 3। And we are back with live action. Go on Nicofix CCL powered by Parley 2020 Cookies and Panasonic. Target 212 का केरला स्ट्राइकर्स अपने तीसरे विकेट को गवाते हुए and a foolish dismissal. मणिकुट्टन को आप देख सकते हैं, he retired hurt हैं और वापस जा रहे हैं डगआउट की तरफ. Don't really know exactly what is the problem, but I think he's either pulled a muscle, something wrong. आज गेंदबाजी भी करी पूरे 4 ओवर और बहुत बढ़िया गेंदबाजी करी और काफी देर से रनिंग बिटवीन भी कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं जरूर कोई खिंचाव महसूस हो रहा होगा. सॉलिड फ्रंट फुट पर आकर इसे खेलते हुए somehow this man looks promising. रागेंदु ध्रुव as well, जब वो बल्लेबाजी कर रहे थे तो उनको भी कहीं ना कहीं क्रैम्प आ रहा था और साफ तौर पे डिस्कम्फर्ट उनके चेहरे पे दिख रहा था, पर बेहतरीन बल्लेबाजी करी और जो एक पार्टनरशिप गठित करी राजीव और ध्रुव ने 100 से अधिक रनों की बेहतरीन बढ़िया बारी. अगर आप चाहें अपने फेवरेट CCL स्टार्स से बात करना तो रिलायंस यूजर्स डायल 53300444. I'd love to speak to Mohan Lal sir. सालों साल का अनुभव. You can see the way this man just takes over the screen. You can't see anywhere else. चगाते हुए विकेट कीपर को. I have a feeling this man is going to do something special. अपने पहले ही गेंद में. And did she just throw a flying kiss? Towards you, yes, but certainly this one finding the outside edge of the bat and going flashing down to the third one boundary. I don't know much about Ragendu. मैंने पहली बार उनको बल्लेबाजी करते हुए देख रहा हूँ, लेकिन वो पहली गेंद पर जिस किस्म से वो फ्रंट फुट पर आए. There you can take a look. All the wonderful people from Celebrity Cricket League. That's Shruti, of course, Manoj Bhaiya chatting away with Vishnu. That could be close, and Ragendu. Disappointing for me. I would have loved to see him continue. 3 गेंद का सामना करके. Is he also staying back? I don't know. शायद नहीं, कोई रेफरल नहीं मांगा गया है. He is walking back. कोई जरूरत नहीं रेफरल की. बिल्कुल डेड डक सामने विकेटों के और गेंद बिल्कुल सामने लगती हुई निचले पैर पे, सामने वाले पैर पे निचले हिस्से में. अगर कार्पेट पे देखें तो just outside the line of the carpet, but hitting him right in front of the stumps. No chance at all
for any referral. He has to depart back, and the 4th wicket down for Kerala strikers. Ragendu gone for 6. After 7 overs, Kerala strikers 51 for 4. गोवा ने को फिक्स CCL powered by Parle 2020 cookies and Panasonic अपने अंतिम चरण में, अपनी अंतिम इनिंग्स में. That's right. And coming into bat is Santosh Liba. Highest score of 32 versus Chennai Rhinos इसी सीजन में. He's got his lenses on. He definitely has to see the ball bigger than anything else right now. 78 balls पे 161 runs, virtually impossible, but nothing is impossible in this game. देखिए ना, क्या कुछ नहीं देखा हमने. Take a look at the dismissal, completely plumb. Celebrity Cricket League 2014 बहुत कुछ लेकर आया, and I have a strong feeling that with every passing year, that's a wide, Celebrity Cricket League is only going to get bigger and bigger. Suman Ranganath, Mohan Lal, the greats of their genre, cinema. मैंने तो सोचा भी नहीं था कि एक छत के नीचे सब लोग मिल जाएंगे. सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग से बेहतर और जगह कहाँ हो सकती थी. I saw all my idols, my people who I love watching on screen. भास्कर, not only a great off break bowler but also a good batsman. यार, मैच तो उसने जिताया था वहाँ बैंगलोर में. And guess what? I got to meet Anjum Chopra. I'd only heard about her, read about her, seen her play a match. She's actually sitting next to me. Ma'am, pinch please. Ouch. Yes, it is her. मैम आप तो मतलब इतनी, सॉरी टू से, बट इतनी यंग एज में लेजेंड हो गई, इतनी मतलब लिविंग लेजेंड टाइप से हैं आप. वो कहते हैं ना, स्टार्ट अर्ली. जैसे पोल क्वेश्चन में पूछते हैं कि हु डू यू थिंक विल विन द CCL एंड हु विल बिकम द चैंपियन. कम ऑन गाइस, कम ऑन, स्टार्ट वोटिंग. नंबर 1 or 2, there's no other third option. So how does it feel to be a legend at such a young age? I'm going to get back to that. No, I'm just humbled by the nice words being bestowed upon you for me. But yes, it's always nice to be recognized for your effort, and I feel happy for doing that. I feel encouraged that I have to do more than what I've done till now. Women's cricket के बारे में बात चल रही थी. Of course, जो T20 World Cup होने वाला है, जिसमें इंडिया की टीम. Are you happy with the team? Well, it does look a promising team, but जो competition वहाँ पर आने वाला है वो ज़रूर कड़ा होगा, और there are going to be no easy freebies here. जैसे यहाँ पर अगर आप बात करें तो आउटसाइड द ऑफ स्टंप का बॉल बिल्कुल नहीं पहचान पाए कि क्या करना है, उसका बीट हुए. लेकिन जैसे मैंने कहा, वहाँ पर बहुत ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कंपटीशन है, और एक अच्छा मौका ज़रूर है भारतीय टीम के पास, क्योंकि जो सेमीफाइनल और फाइनल मुकाबले हैं ICC कंपटीशन के अंदर, वो लाइव आते हैं मैचेस टीवी पर, और वो कॉम्पिटिशन्स मेंस मैचेस से पहले होते हैं. सो दर्शकों के पास मौका है महिलाओं का और मेंस का मैच इकट्ठा देखने का, एक घंटे के स्पेस के अंदर. I love to watch women play cricket because I love cricket and I love women. I mean the best combination. Yeah, we'll come back to that. ये आखिरी गेंद थी, सिंगल के साथ ओवर की समाप्ति, 56 पर 4. Innovator Lagos 56 for Kerala strikers. After 8 overs, Karnataka Bulldozers with 49. Kerala strikers are 56.
One of CCL powered by Parle 2020 cookies and Panasonic. The entire tournament is coming to an end. ये तो बड़ा withdrawal symptom सा लग रहा है कि क्या कल से हम क्या करेंगे? Grey Matter Entertainment, thank you for bringing us this amazing game. And all the people down here. Oh, Shruti Hassan. Everyone in the control room also loves you. Param sir, am I right? पर मंत्रा वो आपकी तरफ देख नहीं रही थी, क्या वो आपसे नाराज है? सर वो नहीं कैसी बात कर रही हैं आप? मैं तो छोटी मोटी तो लड़ाई झड़ाई चलती रहती है। पर अंजुम, स्पीकिंग अबाउट वुमेन्स क्रिकेट, हम लोग तो पूरे इस सीजन में बात करी थी कि किस तरीके से अब हीरोइंस का भी एक 2020 टूर्नामेंट चलना चाहिए। लव टू सी हर प्ले। जी हाँ, यू नेवर नो, अब विश्व कप के बाद अगर भारतीय टीम का प्रदर्शन और भी अच्छा रहेगा, $1 million स्माइल देयर। आई एम श्योर एक सेलिब्रिटी विमेंस क्रिकेट लीग भी हो सकती है। आई होप CCL के करता धरता ये सुन रहे हो। वी वांट विमेंस सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग। वी वांट भावना टू बी प्लेइंग। शी इज सपोर्टेड केरला स्ट्राइकर्स सो वेल, मतलब हमेशा इतना पैशनेटली इन्होंने सपोर्ट किया। एवरीवन, सुमन रंगनाथ एंड श्रुति हासन, वी हैव सीन पीपल कमिंग फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्री। There you can see world feed production by Grey Matter Entertainment. Hard working team is पूरे सीजन हमने बैंगलोर, रांची, हैदराबाद, कटक, दुबई, इन सभी ग्राउंड्स पे जाके, इन सभी जगहों पर जाके क्रिकेट खेला, क्रिकेट दिखाया, लोगों तक पहुंचाया। Big thumbs up to our camera team. Travels very hard but parties harder. मतलब आपको ये CCL की आफ्टर पार्टीज फीकी लगेंगी जब आप ग्रे मैटर एंटरटेनमेंट के और हमारे कैमरा यूनिट की आफ्टर पार्टी का हिस्सा बनेंगे। शुरुआत में सब हेलो, हाउ आर यू, एवरीथिंग, आधे घंटे 1 घंटे बाद देखिए आप। आई थिंक सभी चिंतित हैं यहाँ पर इस वजह से, क्योंकि रन रेट, आस्किंग रेट बढ़ता जा रहा है 13 पर, और ओरिजिनल रन रेट जो उनको चाहिए वो 10 है। सो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा चिंतित केरला स्ट्राइकर्स की टीम, और होना भी चाहिए। बड़े ग्रे मूड में चारू सर अभी कमेंट्री बॉक्स में है। वंडरफुल, द लाइन ऑफ द डे, लॉन्ग लिव द गेम इज डेड। सो ट्रू, not really the kind of chase that you expected. Oh well, a lot of people expected, but we hoped for something better. That's a beautiful sight. यार या तो एंटरटेनिंग क्रिकेट हो या श्रुति हासन फ्रेम में। The entertaining game. पर बनाने ही नहीं दे रहे रन, ये तो मतलब। पर मंत्र यहाँ पर एक जो एक्साइटमेंट वैल्यू है एंड प्लेइंग फॉर द क्राउड्स, वो केरला स्ट्राइकर्स को ज़रूर ध्यान में रखना होगा। ये ज़रूर है कि एक बहुत विशाल टोटल है यहाँ चेस करने के लिए, पर आप 120, 130 फॉर 5 या 6 डाउन नहीं होना चाहते 20 ओवर के बाद। आप चाहते हैं कि कम से कम एक फाइटिंग स्पिरिट ज़रूर दिखाएं, और जिस तरीके से फील्डिंग करनी शुरू की थी केरला स्ट्राइकर्स ने, बहुत ज़्यादा दमखम दिखाया था। आप चाहेंगे कि उसी तरीके से बल्लेबाजी भी करें। 59 for 4 केरला स्ट्राइकर्स। for 4 after 9 overs. Go on Ecofix CCL powered by Parle 2020 cookies and Panasonic. Take a look at the batting card of Kerala strikers. Nothing striking about it. Only 2 batsmen to reach double figures, and both of them now back in the dugout. 9 ओवर के बाद 59 for 4, 14 का रन रेट चाहिए, और ऐसी गेम पर मौका नहीं दिया जा रहा। भास्कर, आई थिंक इनिशिएटिव ज़्यादा लेना होगा। अगर आप सिर्फ क्रीज से खेलते रहेंगे तो अटैक नहीं कर सकते। कहीं ना कहीं
शफल करके गेंदबाजी को झेलना होगा। कोशिश अच्छी, बट एक से ज्यादा रन मिलना मुश्किल। बहुत बढ़िया फील्डिंग अभी तक दिखाई है कर्नाटका बुलडोजर्स ने, और जैसे मैंने कहा एक एफर्ट जो केरला स्ट्राइकर्स ने शुरुआत में दिखाया था मैच के, वही एफर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत और आवश्यकता इस समय। अरे लेकिन स्ट्रेट टू द फील्डर, नॉट रियली पावरफुल शॉट, लेकिन कोशिश फिर भी जारी है। आज रात को कर्नाटका बुलडोजर्स की आफ्टर पार्टी मुझे अभी से दिखाई दे रही है। मैं अंतर्यामी हूं, मैं देख सकता हूं सुदीप को, मैं देख सकता हूं इन सभी खिलाड़ियों को, भास्कर को, ध्रुव इज अ पार्टी एनिमल। और ये देखिए माहौल, ये ऑफ कोर्स सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग का गढ़ है हैदराबाद, जहां से इस टूर्नामेंट की शुरुआत हुई थी। एंड धीरे धीरे सारी टीमें जुड़ती गईं और आज ये टूर्नामेंट ऐसे मुकाम पे पहुंच गया है जहां देश भर के लोग ना केवल अपने फेवरेट स्टार्स को देखना चाहते हैं, उनको अच्छा क्रिकेट खेलते हुए देखना चाहते हैं। There's भावना not very happy, neither is the batsman. Again feeling a little strain in the leg, और ये अच्छी बात नहीं किसी भी टीम के लिए। Well, एक और फिजियो को और मेहनत, फीलिंग अ स्ट्रेच यहाँ बल्लेबाज भास्कर, needing attention. Santosh Liba not feeling good. Well, at least she's moving to the music. Look at Bhavna. At least she's feeling the music. और ये माहौल आसपास का देखने लायक है। मनोज तिवारी, सुपरस्टार। हम तो पहले भी उनके बारे में कहते हैं कि हंसा के देख लो, गवा के देख लो, नचा के देख लो, लड़ा के देख लो, नंबर 1 पाओगे। एंड ऑफ कोर्स मोहनलाल, द लिविंग लेजेंड। दैट्स द फर्स्ट विकेट। राजीव पिल्ले बहुत बढ़िया कैच लेते हुए बैकवर्ड पॉइंट के ऊपर, और ध्रुव का पहला विकेट। ये दूसरी विकेट का पतन था। अगेन रनिंग बैक आसान नहीं होते, रनिंग बैक एंड टेकिंग कैचेस, बट राजीव बढ़िया बल्लेबाजी और उस पर अच्छा फील्डिंग भी। और एक ये जो रन आउट हुआ, बिल्कुल जरूरत नहीं थी इसकी, और स्ट्रैंडेड इन द मिडल ऑफ द विकेट, कंप्लीट कंफ्यूजन। और सबसे बढ़िया बल्लेबाज थे अभी तक है। और फिर चौथी विकेट, अगेन प्रदीप कुछ गलत नहीं करते इस मैच के अंदर। एलबीडब्ल्यू डिसीजन इनके फेवर में। सुपर डुपर स्टार मोहनलाल। ऑफ कोर्स इवन हिंदी फिल्मों के अंदर जब भी किसी ऐसे कैरेक्टर जिसको मोहनलाल सर ने प्ले किया है, उनकी बात आती है तो सब केवल एक ही चीज कहते हैं, दैट वी विश वी कुड सी हिम मोर इन हिंदी फिल्म्स टू। मतलब मोहनलाल सर, ये मतलब आपके हिंदी फैंस के लिए भी प्लीज थोड़ा सा सोचिए ना। All languages, all these superstars should start doing a lot of multilingual films. I'd love to see Bachchan Sahab do a Kannada film. Maybe he's already done. He's done so much. एक और शॉट, चारू एक सर। और बॉल मिस करते हुए यहाँ पर, और आस्किंग रन रेट पड़ता हुआ 14.52 is the asking run rate. That's an effort. बट एक ही रन से संतुष्ट होना होगा। 3 बल्लेबाज। आई थिंक एक ये जगह है जहां जिस तरीके से राजीव ने गेम को सेल किया, क्राउड्स को अपनी बेहतरीन बल्लेबाजी दिखा के, वैसे ही केरला स्ट्राइकर्स को भी थोड़ा एफर्ट करना चाहिए। अशोक हेनी, द ओनर ऑफ कर्नाटका बुलडोजर्स। आखिरी गेंद 10वें ओवर की, और केवल एक रन इसी के साथ 64 for 4। In the 10 overs, Kerala strikers 64. Come on.
Go on Ecofix CCL powered by Parle 2020 cookies and Panasonic. 10 ओवर के समाप्ति पर nothing much to choose क्योंकि दोनों ही टीमें ऑलमोस्ट इक्वल नंबर ऑफ रन स्कोर करके बैठी हुई थी। हालांकि केरला स्ट्राइकर्स के 2 विकेट